Now, we'll have Dr. Aditi tell us a few words. Hi, good afternoon, everybody. And thank you so much for coming here for this press conference. It is my first press conference ever, the one which I have organized. So thank you so much from the bottom of my heart. मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आप लोग सब यहाँ आए हैं. मेरे जो participants हैं, winners हैं, एक अनु है जो Moreover, I think it's been heartwarming to serve as a source of inspiration for all the married women out there, especially the working mothers. So it has been amazing in one word, if I have to describe. Thank you so much for the question. MMI Marvelous Sisters India is all about beauty inside out. It's not only about the outside beauty, but the intrinsic inner beauty, which is very important. So hence fostering a very positive, healthy mindset and also embracing a holistic approach is very important for a professional and a personal growth and for becoming a better version of your own self. This is exactly what my takeaway is and what I learned of Marvelous Sisters India. Well, good evening to everyone. Participating in Marvelous Mrs. India has helped me to transform myself into a very courageous person. From an individual rescuer till a director of a Guardians of Paws. I'm very thankful to Dr. Aditi and my team MMI for helping me and supporting me in this. Thank you. It has been life-changing, very transforming. I wanted to get out of my comfort zone and try new things. And I told Aditi ma'am that why didn't you start Marvelous Mrs. India earlier? So I could have met her earlier. So it has been an incredible journey and I am truly inspired by her, whatever she does. I mean, she's not only a beauty queen, she is also a doctor. And she set an example for all the married women to go ahead and not pause themselves at one place and keep getting forward in life. Do not doubt even for a single moment, because I believe that you always underestimate yourself, and Dr. Aditi and her team, they have always inspired me. They have always taken their time out, all the mentors and everything. So I think MMI has that whole army who can help you to achieve your dreams. So I believe, I would like to tell every aspirant out there to look out for the right opportunity, and which I can assure you is with MMI. सारी टिप्स मिली थी आई गेस, क्योंकि ये मेरा पहला ही पैजेंट था. मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं पैजेंटरी करूँगी, पर मुझे पता था कि मुझे डॉक्टर से ज़्यादा और भी चीज़ें करनी है और मैं कर सकती हूँ. सो आई थिंक इट वॉज द राइट टाइमिंग फॉर मी कि डॉक्टर अदिति ने उस टाइम पे वो प्लेटफॉर्म लॉन्च किया, जिस टाइम पर मेरी मेडिकल एजुकेशन खत्म हो गई थी. आई वॉज लुकिंग टू डू समथिंग मोर देन मेडिसिन. तो उनसे प्रेरणा वो सिर्फ पार्टिसिपेशन की नहीं मिली, बट आगे कैसे बैलेंस करने हैं अपने मल्टीपल करियर को एंड स्टिल स्टेइंग ट्रू टू योर सेल्फ, स्टिल बीइंग ऑथेंटिक. आई थिंक दैट्स द बिगेस्ट लेसन आई हैव लर्न फ्रॉम हर. आई थिंक कई बार जब मैंने डिसाइड किया कि मुझे ये पैजेंट करना है, उस जर्नी में जब शुरुआत की टिल जब हुआ, कई बार मेरे मन में यही आया कि मैं ये क्यों कर रही हूँ, क्योंकि बहुत डिफिकल्टीज थी, ऑब्स्टिकल्स थे, क्योंकि वन मैन आर्मी जैसे कहते हैं. तो ऐसे नहीं था कि मेरे पास बहुत बड़ी टीम थी या स्पॉन्सर्स थे, तो खुद ही सब करना पड़ा. बट इट वॉज अ लर्निंग लेसन एंड आई ऑलवेज बिलीव कि जो आपको आपके पड़ाव आते हैं, जो ऑब्स्टिकल्स आते हैं, उसी से आप सीख सकते हो. सो हियर आई एम ऑल सेट टू लॉन्च Marvelous Mrs. India सीजन 2 एंड आई डू होप दैट आई हैव सपोर्ट, लाइक आई सेड अर्लियर, के सब सपोर्ट करें. ये जो शब्द है विमेन एम्पावरमेंट, ये बहुत लूजली आजकल थ्रो किया जाता है. जिसे पूछो वो यही कहते हैं कि हाँ, वी आर वर्किंग फॉर विमेन एम्पावरमेंट. लेकिन क्या है विमेन एम्पावरमेंट? एक महिला घर में जाके अगर इमोशनल अब्यूज सफर कर रही है, इट नीड नॉट डोमेस्टिक वायलेंस इज अ नो नो, लेकिन इमोशनल अब्यूज भी होता है. जैसे ऑफिस कोई जाती है महिला, तो कई बार उसके कॉलीग्स जो होते हैं वो बोल रही है, उसके ऊपर आवाज़ चढ़ा के बात करते हैं, तो वो चुप हो जाती है, क्योंकि वो अपब्रिंगिंग है. इसको माइक्रोग्रेशन कहा जा सकता है. तो बाउंड्रीज होती है कि उसे नो कहना डर लगता है, क्योंकि उसे लगता है कि मैं नहीं बोलूँगी तो मेरा प्रमोशन नहीं होगा. तो ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, तो इनको भी महिलाओं को अवेयर कराना
इसे विमेन एम्पावरमेंट कहा जाता है। और मेरा ये मानना नहीं है कि नहीं आप झगड़ा करो फाइट करो, लेकिन अपने आप पे भरोसा करो, कॉन्फिडेंट रहो, क्योंकि भी शो रिसर्च बताता है कि महिलाएं और जो मेल और फीमेल काउंटर पार्ट्स है तो इफ दे आर इक्वली एजुकेटेड तो एक आदमी को ज्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलती है, उसे पे ज्यादा मिलता है। एंड आई एम नॉट हियर टू से के वे फेमिनिस्ट हूँ और ये सब नहीं मैं कहना चाहती, नो नॉट एट ऑल, मैन एंड वेमेन शुड बी गिवन इक्वल अपॉर्चुनिटीज, ये मेरा मानना है, यही वेमेन एम्पावरमेंट, यही मेरा मानना है, दिस इज वॉट आई वॉन्ट टू इनकल्केट, यही मुझे महिलाओं को बताना है, क्योंकि जब तक हम इसके बारे में बात नहीं करते कई महिलाओं को तो पता भी नहीं होता है, अरे हाँ मैं तो मुझे बोलना था लेकिन somebody else spoke over me, थोड़ा आवाज बढ़ा के तो आई kept quiet, मुझे बताना था। जब मैंने डिसाइड किया था कि मुझे शादी करके मॉडलिंग करना है तब तो सब लोग हंसे थे मेरे ऊपर, एक कहा था कि शादी के बाद तो ग्लैमर फिल्म में कोई जगह नहीं होती है, एक तो तुम शादी मत बताओ किसी को कि तुम शादीशुदा हो, चुप रहो, और यही कहो कि नहीं मैं तो सिंगल हूँ, तो मैंने बोला मैं क्यों छुपाऊँ ये चीज, अगर आई एम प्राउड ऑफ बीइंग मैरिड तो व्हाई शुड आई, और ये कहाँ लिखा है कि शादी होने के बाद ग्लैमर फिल्म में क्या हम ग्लैमरस नहीं दिख पाते हैं, दिखते हैं, जैसे मुझे जब लोग कहते थे ओ यू डोंट लुक लाइक मदर ऑफ वन, तो मैं ये कहती थी कि कैसे दिखनी चाहिए मदर ऑफ वन, क्यों हम ये टिपिकल डेफिनेशन लेके चल रहे हैं कि एक महिला शादीशुदा हो तो उसका ग्लैमर खत्म हो जाता है या वो स्टेज पे या ब्यूटी पार्लर में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहती। हाँ एक रिग्रेट जरूर है कि मैंने जैसे सेड हो गया कि पहले शुरू करना चाहिए था ब्यूटी पार्लर, थोड़ा लेट हो गया बट इट्स बेटर लेट देन। जब मैं एज अ जज जाती हूँ तो मैं यही देखती हूँ कि वो महिला अपने आप को कैसे प्रेजेंट कर रही है, क्योंकि अब तक तो ये एक्सपीरियंस हो गया है कि जो क्वेश्चन पूछा जाता है उनसे तो अगर ये रट के आई है जो मतलब दिल से नहीं बोल रही है, ऐसे मालूम है कि बाय हार्ट करके आई है, वो पता चल जाता है, तो वो नहीं करना है। और वही मैं सिखाती हूँ मेरे पार्टिसिपेंट्स को कि हम सिखाएंगे Q&A कैसे करते हैं स्टेज पे जाके, क्योंकि डर लगता है, पब्लिक स्पीकिंग तो बिगेस्ट फियर है वर्ल्ड की, तो महिलाओं में भी पार्टिसिपेंट्स में भी तो वही होती है, तो वो तो हमको उसको ओवरकम करना ही है, लेकिन ऑथेंटिक तुम्हारा ओपिनियन क्या है, तुम्हारे विचार क्या है, उससे आप अच्छे तरीके से यू पुट फॉरवर्ड, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वालिटी है। इसके अलावा ऑफकोर्स ग्रेस, डिग्निटी, द वे शी इज, क्योंकि मैं मोस्टली इंटरैक्ट करती हूँ तो आई डोंट जस्ट डोंट गो टू सी द शो, मैं उनको मिलती हूँ जाके, तो पता चलता है थोड़े उनके पर्सनैलिटी के बारे में, तो दैट इज समथिंग दैट आई सी। सो द ओवरऑल कॉन्फिडेंस, प्लेजेंट एटीट्यूड, Q&A, ये सब चीज़। उनके साथ रैपो बहुत अच्छा था और है भी, और मैं अभी भी कनेक्टेड हूँ उन सबसे, मेरा व्हाट्सएप ग्रुप, और डिफरेंस ये था कि आए थे अराउंड 80 कंट्रीज से पार्टिसिपेंट्स आए थे, सबका कल्चर अलग अलग है, सब अपनी लैंग्वेज अलग लेके आए थे, बहुत सारे पार्टिसिपेंट्स को इंग्लिश भी नहीं आती थी, और चाइना में था तो चाइनीज को इंग्लिश नहीं आते हैं, तो मेरी साइन लैंग्वेज आ गई मुझे थोड़ी पहले से, और ओवरऑल एक्सपीरियंस जो है थोड़ा चैलेंजिंग था, और मेरे को सात्विक खाना वहाँ पे नहीं मिल रहा था तो मुझे थोड़ा सा खाने पीने में जरूर दिक्कत हो रही थी, बट उसके अलावा एक्सपीरियंस बहुत अमेजिंग था। डिफरेंस मैं यही बोलूँगी क्योंकि इट्स ऑन अ ग्लोबल स्केल तो थोड़ा वास्ट था एक्सपीरियंस, एवरीथिंग वाज मैग्निफाइड लाइक इट मार्वलस, इट्स अ नेशनल पैजेंट तो सब फेमिलियर है, लैंग्वेज सबको आती है, वहाँ पे लैंग्वेज का प्रॉब्लम था, कोरियोग्राफी कुछ समझ में नहीं आता था, बट जितने सारे चैलेंजेस थे यू लर्न यू नो एज यू गो, एंड इट वाज अ नाइस एक्सपीरियंस। एक्चुअली मैंने ये फैशन किया है मैम के हमारे सो डॉक्टर आदिति गोविचकर यहाँ से जब इन्वाइट आया फॉर पार्टिसिपेशन, आई एक्चुअली हैड अ वीडियो कॉल विद हर एंड आई वाज लाइक दिस इज इट, you know there are a lot of pageants happening, it has to be a pageant which is authentic, which is real and which is actually a true meaning of beauty inside out, that's exactly what Dr. Aditi is portraying in all her pageants. So as a first runner up, actually the moment the crowning was done by Dr. Aditi Ruvitrikar, it was like once in a lifetime experience, it's like a dream come true. So
So this is the most memorable part of my whole life. The difficulties as such kuch nahi tha, because Dr. Aditi and the entire MMI team made it so easy for us. I would like to thank the entire MMI team along with Dr. Aditi, because they have been there with us, like Honey and all the social media, everybody, like they were there with us throughout, supporting us at every stage. So it was very easy. The contestants, like, we were competing with ourselves, not with the contestants, you know, so they were all like family to us. So I think it was a very memorable experience. Every participant, every contestant should experience once in a lifetime of being captured. Well, my first question, Aditi, was that I'm just a homemaker. Dr. Aditi was just what he rejected. And she said, you are a strong homemaker. होममेकर जो कर सकते हैं वो शायद ही कोई और कर सकता है. 24/7 वी आर बिजी एंड विद दैट बिजी स्केड्यूल आई वांटेड टू रिमूव अ टाइम फॉर माय प्रैक्टिस, फॉर माय सेशन, फॉर माय वर्कआउट एंड ब्यूटीफुली आई हैव हैंडल्ड इट. डेफिनेटली माय फैमिली इज द बिगेस्ट स्ट्रेंथ, माय किड्स, माय हस्बैंड, दे आर द बिगेस्ट सपोर्टर फॉर मी. बट डेफिनेटली टीम MMI, इन्होंने मुझे जो सपोर्ट दिया वो मैं कभी नहीं भूल सकती. थैंक यू डॉक्टर अदिति.